हेलो जी, कैसे हैं आप लोग? मुझे आप सभी लोगों से बहुत ज़रूरी सवाल पूछना है। मेरे पास इसका आंसर है, मुझे आप लोगों से आंसर चाहिए क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ कि मेरे पास जवाब राइट है या रॉन्ग है। आज पूरे दिन बाहर थी यार ऑफ़िस के काम की वज़ह से और मेरा चेहरा कैसा हो गया है। ओके, मेन टॉपिक पर आते हैं। जो मुझे आपसे काम था, जो मुझे आपसे पूछना था। मुझे जानना है कि किसी इंसान का कब तक इंतज़ार करना चाहिए। प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना और मुझे ये भी बताना कि जो जवाब मैं देने वाली हूँ वो सही है या नहीं है, और जो जवाब आप देंगे चाहे हाँ का या चाहे ना का, तो रीज़न ज़रूर बताना कमेंट करके। मेरा सवाल है कि किसी इंसान का कब तक इंतज़ार करना चाहिए, कब तक वेट करना चाहिए? क्या तब तक जब तक वो वापस ना आ जाए, या फिर तब तक जब तक आपकी उम्मीदें ख़त्म ना हो जाए, या फिर तब तक जब तक आपकी ज़िंदगी में मौत ना आ जाए? कब तक करना चाहिए? या फिर शायद मौत भी ना आए या उम्मीद भी ख़त्म ना हो और आपको ये रियलाइज़ होता है कि अगर वो इंसान ही नहीं आए तो, या फिर वो कभी वापस ही नहीं आए तो तब क्या? मुझे कमेंट करके बताना। इन चारों में से कौन सा जवाब सही है, और आपका जवाब क्या रहेगा कि किसी इंसान का हमें कब तक वेट करना चाहिए? प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, और सिर्फ ये वीडियो अपने तक नहीं, उस इंसान के पास तक पहुंचाइएगा जिसके लिए ये वीडियो है। तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, ठीक है? अब शायद जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतनी जल्दी उसे मुझे जवाब देना होगा और आपको भी जवाब देना होगा। बाय, गुड नाइट।